हेलो फ्रेंड्स, और स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो मैं आपको जो इस वीडियो के अंदर अपने फ़ोन में आवाज़ बढ़ा के दिखाने वाला हूँ, इंक्रीज करके दिखाने वाला हूँ। जिससे आपका जो होता क्या है कि आपके फ़ोन में बहुत सारी प्रॉब्लम आती होंगी कि आपका जो फ़ोन है उसमें अगर आप किसी को कॉल कर रहे हो या उधर से कॉल आ रही है तो इधर की आवाज़ नहीं जाती है, और कभी कभी तो ऐसी प्रॉब्लम होती है कि उधर की आवाज़ हमारे फ़ोन में नहीं आती है। तो अगर आती भी है आवाज़ तो कम कम क्यों आती है, उसको कैसे बढ़ाएं, तो इस वीडियो में यही बताने वाला हूं। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन ऑल पे सेट कर दें, और वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक भी कर दें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको जो है अपनी आवाज़ फ़ोन की जो वॉल्यूम है उसको बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको फर्स्ट में गूगल पे सर्च करना है फिक्स माई स्पीकर। इसको आपको जो है सर्च करना है। सबसे ऊपर आएगा फिक्स माई स्पीकर। आपके फ़ोन में अगर आपके स्पीकर में कचरा वचरा होगा तो जो है क्लिक, जिससे आपको दिख रहा होगा एक मतलब बादल सा और बूंदी सी, इस पे जो है बटन है, इसको आप जो है क्लिक करने के बाद जो है एकदम से जो है सॉन्ग मतलब जनरेट होगा। उस सॉन्ग से आपका जो स्पीकर में कचरा वचरा फंसा होगा वो एकदम से पानी वानी जो जिससे भी होगा प्रॉब्लम वो साफ हो जाएगा। आप इस पे जो है क्लिक कर दें। इस पे क्लिक करने से जो है आपका फ़ोन का स्पीकर जो है वो क्लीन हो जाएगा। अगर ऐसा भी नहीं होता तो आपको एक छोटी सी छड़ लेनी है, मतलब डंडी या कुछ भी, मतलब छोटी सी पेन विन लेकर जो है अपने स्पीकर को साफ कर देना है। फिर इसके बाद भी मतलब इसके बाद जो है थोड़ा इंक्रीज हो जाएगी आपकी वॉल्यूम। फिर उसके बाद आपको सेकंड जो सेटिंग करनी है वो अपने फ़ोन में ही करनी है। उसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। फ़ोन की सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलता होगा साउंड एंड वाइब्रेशन, आपको इस पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलता होगा साउंड क्वालिटी इफेक्ट्स, आपको इस पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको दूसरे नंबर पे मिलता होगा लिसनिंग एक्सपीरियंस कस्टमाइजेशन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको 4 ऑप्शन देते हैं। एयरफोन एडेप्शन, मतलब आपकी जो एयरफोन की जो है आवाज़ को भी बढ़ा सकते हो। जैसे आप किसी ब्लूटूथ को मतलब चला रहे हो तो उसकी आवाज़ बढ़ा लोगे इससे। उसके बाद आता है ईयर कस्टमाइजेशन। इससे जो है आपके फ़ोन की वॉल्यूम जो है बहुत सारा इंक्रीज करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको जैसे ही ईयर कस्टमाइजेशन को ऑन करोगे, इसके बाद आपको जो अंडर 30 ईयर्स ओल्ड अगर आपके में ऑन है तो उसको एबव से 60 ईयर्स ओल्ड कर दे। उससे होगा क्या कि आपका जो है साउंड जो है वॉल्यूम वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, जिसकी वजह से आपके मतलब सब तरह से बहुत ज़्यादा तेज आवाज़ आने लगेगी। अगर आपके में 100% आवाज़ आती है तो वो 200% मतलब इंक्रीज हो जाएगी, और आप जो है आपका जो है बहुत अच्छा खासा मतलब चलेगा। तो आप ऐसे ही जो है अपने इन 2 सेटिंग को करने के बाद जो है अपने फ़ोन में आप अपने फ़ोन को बिल्कुल ठीक कर सकते हो और अपने फ़ोन के स्पीकर को बिल्कुल अच्छा कर सकते हो। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑल पे सेट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।